बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई एम फ़ाहद अली। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आज एक नई वीडियो के साथ, नए ट्यूटोरियल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। दोस्तों सबसे पहले आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि जिन लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन आ रहा होगा, उस पर क्लिक करके मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल के आइकन पर भी लाजमी क्लिक कर दीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए आप तक उसकी नोटिफिकेशन पहुँच जाए। दोस्तों शुरू करने से पहले आपसे मैं कहना चाहूँगा कि मेरे तकरीबन 780 सब्सक्राइबर हो चुके हैं कि मेरी ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस आप शेयर करने की वजह से मेरे इतने सब्सक्राइबर हुए हैं। इसके लिए मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। दोस्तों आज की हमारी जो वीडियो है वो इस मौजू पर है कि आप अपने नाम की रिंगटोन कैसे क्रिएट कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़बरदस्त वेबसाइट मुझे मिली है, मैंने कहा अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लो। ये देखिए इस वेबसाइट का नाम सबसे पहले आपको दिखाता हूँ, porkalala.com। आपने सिंपली टाइप करना है www.porkalala.com/download/name और /ringtones। ठीक है, ये आप जैसे टाइप्स करेंगे आपके पास ये विंडो ओपन हो जाएगी। आपने सिंपली क्या करना है, इधर अपना नाम लिखना है या फिर इस पर क्लिक कर देना है क्रिएट योर नेम रिंगटोन। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे हमारे पास एक विंडो ओपन हो जाएगी जी। अभी लोडिंग हो रही है, नेट थोड़ा स्लो है PTCL का। ये देखिए माशाल्लाह बहुत ही स्लो हो गया है। ये देखिए जी हमारे पास ओपन हो रहा है पेज आहिस्ता आहिस्ता से। इनको PTCL को तो हम फिर इसी बात पे तो PTCL को हर कोई सलाम करता है, माशाल्लाह स्पीड इतनी अच्छी प्रोवाइड करते हैं। ये हमारे पास ओपन हो रही है विंडो जी। आप डायरेक्ट भी ओपन कर सकते हैं, आगे अगर ये भी लिखते हैं कि maker.php तो डायरेक्ट भी ओपन हो जाएगी। काफ़ी अर्सा हो गया PTCL जो है ना अपनी स्पीड्स को बेहतर नहीं कर रहा। अपलोडिंग स्पीड अगर अच्छी देता है तो डाउनलोडिंग स्पीड उससे भी बुरी दे रहा है PTCL, जिसकी वजह से बस यूज़र्स काफ़ी जा रहे हैं। अभी 2 नई कंपनियां भी पाकिस्तान में खुल गई हैं, अल्लाह उनका भला करे, वो अच्छा सर्विस प्रोवाइड कर रही हैं लेकिन छोटे शहरों में भी। अच्छा जी, ये फर्स्ट स्टेप कह रहा है कि एंटर योर नेम। आपने अपना नाम टाइप कर देना। मैं फॉर एग्ज़ाम्पल टाइप कर देता हूँ कश्मीरी। ठीक है, कश्मीरी टाइप कर देता हूँ। करने के बाद जी सेकंड कह रहा है आपने टेक्स्ट चूज़ करना है, यानी कि जब आपकी कॉल आएगी तो कौन सा टेक्स्ट बोले रिंगटोन में। समवन इज़ कॉलिंग यू, यू हैव अ कॉल एंड यू जस्ट रिसीव अ, या फिर ऐड योर कस्टम मैसेज। मैं ऐड योर कस्टम मैसेज पे क्लिक करता हूँ और इधर हम अपना मैसेज टाइप करते हैं। अपना मैं ये टाइप करता हूँ कि मैं लिखता हूँ फॉर एग्ज़ाम्पल कुछ भी लिख दें आप। मैं लिख देता हूँ जी मैं लिख देता हूँ someone is disturbing you या फिर irritating you। इस नाम से मैंने ये अपनी रिंगटोन बना ली। और वो कह है कि बैकग्राउंड म्यूज़िक जो रिंगटोन में चले वो क्या हो, अलार्म या आईफोन की सूरत में हो, मैसेज ट्यून हो, फ़ोन बेल हो, रोमांटिक हो, थीम म्यूज़िक हो। थीम म्यूज़िक सेलेक्ट करता हूँ और मेक रिंगटोन पे क्लिक करते हैं हम। अब हमारे पास ये विंडो ओपन हो रही है और यहाँ हमारी रिंगटोन बन रही है। ठीक है, इसे प्ले करके आपको सुनवाता हूँ रिंगटोन को। ठीक है, Kashmiri, someone is irritating you. Kashmiri, someone is irritating you. ये देखें कितनी ज़बरदस्त ट्यून इन्होंने क्रिएट कर दिया। अब
कस्टम पे जाता हूँ, थोड़ी चेंजिंग इसमें कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल इधर मैं कश्मीरी की जगह अपना नाम लिख देता हूँ अपने चैनल का, फहद अली एजुकेशन, ये लिख देता हूँ फहद अली एजुकेशन। यहाँ लिख देता हूँ फहद पिक अप द फहद पिक अप द कॉल, या फिर इधर लिख देता हूँ जी कश्मीरी। जैसे आपको अच्छा लगे आप वैसे लिखें। मैंने अपने मोबाइल के लिए बनवानी ही थी। मैं काफ़ी अर्से से सर्च कर रहा था, यूट्यूब पे काफ़ी वीडियोस देखी, लेकिन सब में बस बकवास ही थी, कोई मज़ा नहीं था रिंगटोन में। लेकिन सर्च कर करके ये वेबसाइट मेरे सामने आई, बहुत ही ज़बरदस्त आउट क्लास वेबसाइट आई। अब मैंने थोड़ी चेंजिंग की है, यहाँ से थीम म्यूज़िक है तो इसको कर देता हूँ जी आईफोन रिंगटोन, और मेक रिंगटोन पर क्लिक करता हूँ। और अब आई थिंक ज़बरदस्त, ये 26 सेकंड की है। ओपन करते हैं जी, प्ले करते हैं, आपको सुनाते हैं। FahadAliChannel, Kashmiri pick up the call. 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 देखिए बड़े ज़बरदस्त रिंगटोन बन गई। यहाँ से आप MP4 में भी डाउनलोड कर सकते हैं, MP3 में भी। इस पर जस्ट आपने क्लिक करना है और यहाँ आपकी डाउनलोडिंग होनी शुरू हो जाएगी। ठीक है जी, उम्मीद है कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है। ये देखिए डाउनलोडिंग का ऑप्शन आ गया, आपने डाउनलोडिंग कर लेना है। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसको शेयर लाजमी कर दीजिए अपने दोस्तों को, जिन लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन आ रहा होगा, उस पर क्लिक करके मेरे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल के आइकन पर भी लाजमी क्लिक कर दीजिए, ताकि जैसे ही नई वीडियो आया आप तक मेरी नोटिफिकेशन पहुँच जाए। दोस्तों अल्लाह हाफ़िज़।